नादा मुसीबत आने वाली है, वतन की फिक्र कर नादा मुसीबत आने वाली है। तेरी बर्बादियों के मशवरे हैं आसमानों में, और ये खामोशी कहाँ तक लज्जत फरियाद, ये खामोशी कहाँ तक लज्जत फरियाद पैदा कर। जमीन पर तू हो और तेरी सदा हो आसमानों में, और न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वालों, न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वालों। तुम्हारी दास्तां तक भी न होगी दास्तानों में।